ये लड़कियां यहाँ पर प्रे कर रही होती हैं। अभी ये सिक्योरिटी गार्ड इस पानी की बोतल में बेहोशी की दवा मिला देता है, जिसके बाद ये लड़की इस पानी को पी लेती है। इधर गार्ड इस लड़की का पीछा करने लग जाता है और लड़की थोड़ी दूर जाकर बेहोश हो जाती है, जिसके बाद गार्ड इस लड़की का फायदा उठाने के लिए इस लड़की को स्टोर रूम में लेकर आ जाता है। तभी ये दोनों लड़कियां भी स्टोर रूम में आ जाती हैं। आगे इस गार्ड के साथ जो हुआ उसे देखकर आप लोगों के दांत आपकी ही जीभ को काट लेंगे, लेकिन उसे देखने से पहले इस वीडियो को एक लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें। और आज देखते हैं तुम्हारा दिमाग कितना तेज है। जल्दी से इस सवाल का जवाब कमेंट करके बताओ। दरअसल लड़कियां इस गार्ड को पहले ही ये सब करते हुए देख लेती हैं और इसे पुलिस के पास लेकर चले जाते हैं।